बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। की हाल है तुहाडा? ठीक हो? इस टाइम ते जी साढ़े पाकिस्तान के अंदर सूरज देख लो बिल्कुल ग्रे है, इको चादर है पूरे पासे। एंड अज खुशी की खबर है वै जी कि अज अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बारिश हुई है। रेन मोर दैन 80%, 80 to 90%। अल्लाह अकबर। तो वो जी 70 to 80% बारिश हो सी। तो देन वी आर हैप्पी। सी दीज ब्लैक बर्ड्स। साड़ी मच्छर पर जाके बह गया। ये पिछले 2 दिनों से सोच रहे थे पानी लाने वास्ते, मगर पानी नहीं लाया। इो जी कि बारिश हो जाएगी, पेट्रोल डीजल बच जाएगा, मेहनत बच जाएगी। Oh no, first time. There we go. Bismillah. Now, second try. Where? And look at Bismillah. Oh man, yes, go. Now, they'll come back. MashaAllah. How you feel? अच्छी राइड है। मैं ना तुसा भूल जाने लाला ब्लैक ब्लैक लुक बड़ी है। प्या के सुआ ले लो ना सुआ नहीं, मैं लेना है तो ब्लैक लेना। सानी देनी ए कोई 5-6 हो जान, 7-8। ये ऐसा ठीक है। हाँ हैं? हाँ ठीक है। कपला कपला ये की कपा बूटे नाल इस तरह कर ले। Right guys, this is onion, garlic right now. This is all garlic right up to here. बच्चा नमा चलो ठीक है, बहुत है। हाँ, this is pukanji. I don't know, spring onions, but I think it's garlic. Making Chinese soup today. Fresh tazi ji from the fields. Organic stuff. That's the beauty of Pakistan. अदरक पाल की है जी तेल के अंदर। देखी जो की बनता है आज। मैं ही पहली बारी बना रहा। अल्लाह उम्मीद करना कि सही पकेगी। बिस्मिल्लाह। और चिकन डालते हैं, तकरीबन 1 किलो चिकन है। एहतियात बड़ा करना पैसी। दिस इज वेरी डेलिकेट डिश। एनू थोड़ा भुन दिया, भुन के फिर पानी पा देंगे। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। लो जी, चिकन इज डन। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। थोड़ा तेल पा देते और बिस्मिल्लाह। तो नाल पा देता चिकन जो बॉयल किया। I shred them in small pieces। पे आ गया चिकन, एनू हाली मिक्स करना।
उतनी देर तक मैं अपना एक और मसाला जो है वो तैयार कर लेना। ठीक है, सोया सॉस तकरीबन इतना बहुत है, नॉट टू मच। नाल जी चिली सॉस पा देता है, ठीक है, अद्धी बोतल है भी थड़का दी है। नाल जी स्वीट एंड चिली सॉस है भी पा देता है, बहुत है, ठीक है। एंड नाल जी हल्का जा सिरका पाता है, यह पाता जी यह बन गया मेरा मसाला। नाल जी यह पाता शक्कर, ब्राउन शुगर नहीं मिली तो नाल हल्की जी शक्कर ही पा दे, थोड़ा मिठा हो जाए। लो जी, शुगर वाले बंदे थोड़े एहतियात कर, मिक्स कर लो जी, अपने जायके के हिसाब नाल चेक कर लो। बिस्मिल्लाह। वाला हजीबी अम्मी जी बड़ा टेस्टी बने। नाल जी जो जखनी मैं कढ़ी सी वो बिस्मिल्लाह वो पौन के सुट दो जी। हेलो, साड़ी अग हो गई है साड़ी बंद, आए झटका थोड़ा भुन लो जी, थोड़ा गर्म कर लो, एक वाला आन दियो तो फिर सुटांगे मसाले ये। तो जी आ गया वाला हल्का जा, तो नाल सुट दो जी मटर ग्रीन पैपर्स। इनू दांगे अस पकन, बिकॉज इत्थे दे मटर हल्के जे सख्त होंगे ना, सो इट माइट टेक टाइम। मगर फिलहाल जी यह साड़ी प्रोडक्ट निकल रही है, आहिस्ता आहिस्ता रंग चेंज हो रहे हैं तो फ्लेवर आफ्टर फ्लेवर्स आ रहे हैं जी। ठीक है, लो जी ये आ गया जो इंग्रेडिएंट है साडा वो पा दिता है। अल्लाह है करा जी। लो जी कलर चेंज हो गया था, थिक हो जाएगी इंशाल्लाह। हल्का हल्का बाद पा देंगे हल्दी और सॉरी अंडे पा देंगे। अंडे हूँ इंतज़ार कर रहे हैं अंडे के लावन। लो जी हूँ इस टाइम ते हल्का जा एग योग पा दो। बिस्मिल्लाह, give a stir and just wait for the egg to rise guys। स्वेदी नज़र आ रही है माशाल्लाह। Add in carrots, you can add this as well, but हल्का जा try to bring the vegetables in more into life। गाजर तो नहीं गलनी है मगर साड़ा यह चीज़ तैयार हो गई। ठीक है गाइस, नाल पाता स्प्रिंग अनियंस। बिस्मिल्लाह सुट दे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी यह बन गया स्वीट सावा चिकन सूप। Right, whoever guessed it, right, when I start making it, please let me know if you guessed it. If not, हूँ खा के देखेंगे कि चीज़ बनी है जी। फिलहाल तो लगता है बड़ा ज़बरदस्त। So my chicken soup, sweet and sour chicken soup, first time ever I made it, and उम्मीद करना क्यों फिदा कुन्ना भरन गया पूरा, फिदा ही खाएगा पूरा 2-4 दिन, मगर लगता नहीं है कि असा उन महीने की नहीं है ना, महीने तो असा पाए 2-3 दिन खत्म कर छोड़े, मगर ये है कि यह लगता है भाईजान 1 दिन च खत्म हो जाएगा। बिकॉज ये नाल हाली ब्रैड होंगी है खाने वाली, मगर ब्रैड नहीं है, कोशिश करांगे रोटी लै लाँगे या नान, इफ नॉट ड्रिंक एज ही इज़। यह बन गया साडा जी सर्दियों का मौसम का चिकन स्टर स्वीट सावर चिकन सूप साडा तैयार है। एंड लेट्स ट्राई दिस, फिर ट्राई कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या मतलब? ठीक बड़ा फिट है। यह किन्नी दी प्लेट होनी चाहिए है? ये हमें नहीं पता है क्यों? मैं थोड़ा जे खट्टा जे खट्टा तो होता है ना। ट्राई करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
क्या बात है, वेल डन मिस्टर शेफ। नवा शेफ बनिया, हर एक चीज़ यकीन करो मेरे हाथ की इतनी अच्छी बन रही है, मैं खुद परेशान रहा कि पूरी ज़िंदगी धक्के खादे, बाहर दी चीज़ां खादियां, पूरा साल पाकिस्तान रहा बाहर ही खाता रहा, मतलब मेरी फैमिली नहीं सी, मगर मैं खुद हूँ बना रहा तो अपने आप यकीन बिल्कुल नहीं मैं कर रहा कि मेरे को इतनी चीज़ अच्छी बन रही है। फिर तुम तो मेरे हाथों चुमने चाहिए। जा जा लो जी बिस्मिल्लाह। अम्मी जी बड़ा मज़ेदार बने माशाल्लाह। रोटियां नहीं ना पई अच्छा ए बाबे ने निकला लो भाई बाबा जी ਤੁਹਾਡੀ किस्मत च भी है चाह नहीं है बारह ये सूप है चिकन कॉर्नर सूप बिस्मिल्लाह फिश बहुत चंगी है जी। वाह आज जनाब साड़ी बीबी पास हो रही है सही डट सारे सही है। मैंने बनाई हो हर चीज बनाई जो ए पहली बारी मैं बनाया है बाबा जी ठंडा होकर पीनी एक चेस्ट दसो जरा नेट ते जाना तुसा पियो आराम नाल। ऐसी टेस्ट सुनाओ कैसे अदर अच्छा है जी है नसीबा जे दे देते पहुंच जाओ बिल्कुल है ऐसी। लो जी इज फास्ट फ्रॉम इरफान साहब right he's the main taster because ਉਹ ਤੇ ਭਾਈਜਾਨ ਆਪਣੀ ਘਰ ਦੀ ਪੱਕੀ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਟੇਸਟ ਕਿਵੇਂ ਹੈ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਲੋ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਸਮੋਸਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣਾ सूप दी केक अच्छा bloody hell they're pulling me guys, look at this, the power of my dogs mashallah. This is the land right to the branch, the tree, and right up to here. This is my work, this is what I've done in November and mashallah soni kanak nikli hai ji। एक कैब है तो एक कितना है जी, I had to look for it. Moti's with me and Sweeto's with me. Sweeto, adra. There you go. Sweeto's with me. Look at how beautiful this is. MashaAllah. This is a lot of people work for, guys. Atta. ऐसा आटा बनेगा रोटी बनेगी जी। देखो मेहनत कितनी है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बारिश हुई है। After 3 months I think this is the first water that I have अल्लाह दी तरफों हुआ है। वैसे it's very hard to get water from here। एक टूल I see the house is there, is between there and it's quite bit distant as well, so I need to go there as well। Sweeter, what's wrong? Oh sweeter, thank you है आजा, let's go babies, come on आजा। He has meat right, this one here right, this is my work and मैं खुद वाई है तो नाल रही है जी। पिछले साल it was my first time and there was a lot of advisors the bada kam kharab hoya si। I lost a lot of money in that dobara some BGC because the guy who done it he digged it deep the ola kankan shuru hoyi na grown, so it couldn't come out from the ground, so I had to redo it again। But this time I said sod it, let's take the situation in my own hands and फिर असां जी कर दी है वाह दी है। बस डर ही होंदा है दिल च, मगर it's not hard as the way people say it's hard। खाली थोड़ा कॉमन सेंस होना चाहिए एंड उस तो बाद फसल इो दी निकल आती है जी। देखो माशाल्लाह काफ़ी लोगों दी विच खराब भी हो रही हैं। They turn in yellow as well।
ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪਾਣੀ ਅੱਜ ਵੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੱਲ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਐਂਡ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਫਿਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਸੀ, ਐਂਡ he will stay till Thursday, Friday, and I think then it will be done. It saves a lot of money for a lot of people. पानी दियो ना सा खूह दा, right? एक तो लेबर है सांदी, ओए stop tangling my legs you idiots. एक तो लेबर दी है जी 1200 रुपया मजदूरी है, 1000 तो 1200, तो दूसरी I think 1200 rupees for water घंटे दा, वो भी मसला है वै, तो लब कोई इतना रकबे लाने वास्ते you need at least about 4 to 5 hours, 3 to 4 hours, तो वर्कआउट कर लो straight 5-6,000 rupees, तो उस तो बाद स्प्रे मारी दी है, बूटी ख़त्म हो जाए, पोली ख़त्म हो जाए, एंड फ़िलहाल मैं स्प्रे को नहीं मारी, इंशाल्लाह विदिन couple of days मारांगा। ਹੁਣ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਕਣਕ ਕਿਸੇ ਵਿਚਾਰੇ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਡੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਸਾਰੀ ਸੜ ਗਈ ਹੈ ਵਿੱਚੋਂ ਤੱਕ ਨਾ। ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਸੈਡ ਟੂ ਸੀ ਦਿਸ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਥਿੰਗਸ, ਬਿਕਾਜ਼ ਬੰਦੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਤੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਸ ਇਹੋ ਰੋਜ਼ੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਹੋ ਕਮਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਸਹੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਮਸਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। Okay, I'm going to my another field. Adra, Adra, Sweeto, come here. Sweeto, Moti, Moti. They're playing some hiding and seek games. Sweeto is resting there. Tako ji, बिल्कुल लम्मी पई है, बिल्कुल नहीं आ रही। मोती आजा, Sweeto. Sweet was taking a nap. So chicks, आजा, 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 आजा। चलो। Oi, stop it! Don't run off. उन्हें आया ना कि कार चले जाना। Sweeto, oh Sweeto, Moti, Moti, Moti. Moti! रुको। ए जी आ गए ना थे। Because they are tangled up. You're not worthy, guy. He's not going to kill you. आजा। जनाब क्या हाल है? ठीक हो? चल आजा, आजा। ए जी साढ़े पिंड दी खनगाह है, पीर गुज्जा, that was his name, Pir Gujja Sahab. This being here, इस पिंड बनने दी भला दी दरबार है, उन्हें नहीं पता फुल हिस्ट्री केह् है, और काफ़ी बंदे इत्थे आंदे ने जी। नाल एक साढ़े पीर दे साढ़े सॉरी पिंड दे अंदर वली गुजरे न, उन्हां दी खनगाह है जी। So guys, that was my day throughout. Whatever, I showed you some of the activity I done today. ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਬਿਜਲੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਜੀ, ਕਰੀਬਨ 4 ਵਜੇ ਬਿਜਲੀ ਆਫ ਸੀ ਤੇ ਕਰੀਬਨ 8 ਵਜੇ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ 4 ਵਜੇ ਆਫ ਸੀ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਿਜਲੀ ਦਾ, ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੀ ਬੰਦ, ਬਿਜਲੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪੱਠੇ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਸਤਕਲ ਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। So guys, today was my day at my house cooking, made the Chinese soup. A lot of people liked it, and mashallah
आहिस्ता आहिस्ता कॉन्फिडेंट हो रहे हैं कि आई कैन कुक। हूँ कल देखने चने पकोए आई ट्राई टू मेक लोहड़ी स्टाइल चना। इफ़ आई कैन आई विल शेयर द वीडियो, इफ़ नॉट फिर आपू खा के चुप करके बह जाएंगे। मगर किसी चीज़ में मैं हाथ ला रहा, किस कोई चीज़ मैं पका रहा, सब्ज़ी पका रहा, दाल पका रहा, बिरयानी, कोशिश, चिकन, अज सूप बना देता है जो डिफ़िकल्ट डिश सी वो भी बना दी है। अल्हम्दुलिल्लाह पाए भी बनाए सन, सब कुछ ज़बरदस्त। तो हूँ देखना कि कल का क्या चक्कर है जी। कल थर्सडे होएगी इंशाल्लाह, विल सी व्हाट हैपन ऑन थर्सडे। बाकी हूँ इस टाइम तो बड़ा प्यारा मौसम जी, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, सूरज अज मौसम थोड़ा क्लियर है बारिश की वजह नाल अल्हम्दुलिल्लाह। हूँ बारिशां पै गई हैं, एक दो और बारिश पैसी फिर देखे जी आहिस्ता आहिस्ता साड़ी जो फसल है वो भी तैयार हो जाएगी। एंड उस तो बाद फिर गर्मियाँ वापस, फिर पसीने तो फिर स्कंजवंजियाँ, ठंडे ड्रिंक, ठंडा पानी। मगर ए यकीन करो ए मौसम तको हवा आहिस्ता आहिस्ता चल रही है, तको बट्ठे किस तरह हिल रहे, ठीक है, हल्की हल्की हवा मुँह तक लग रही है, ठंडी ठंडी। यकीन करो क्या बात है, बड़ा मज़ा आता है। तो आज जो अपने मुल्क का मज़े लो। एंड काफ़ी बंदे इत्थे हैं जो आए एंड अल्हम्दुलिल्लाह इंजॉय करते। व्हाट अ ब्यूटीफुल डे, व्हाट अ ब्यूटीफुल डे गाइस। सूरज तक पीछे चरा बिच किधर गया है, there you go there। क्या बात है, क्या बात है। कसम खुदा दी, द फीलिंग ऑफ दिस नाइस एंड ब्रीज इज़ ब्यूटीफुल। बड़ा मज़ा आ रहा है। सारे ने प्यार मोहब्बत एंड लव रिस्पेक्ट wherever you are, enjoy your day, enjoy your life, make a most of your life। ज़िंदगी रुकती नहीं है जी, 51 प्लस हो गया एंड एक टाइम था समझी पर you know he was young as well, मगर टाइम रुकता नहीं किसी वास्ते। A lot of people, young people, they think we got plenty of time। Believe me, this is why I used to think we got plenty of time, मगर टाइम टिक टॉक भाईजान किसी वास्ते नहीं रुकता। So whatever you have, हिम्मत है जिस्म राय vision है चंदा, make it throughout your life। and if you go जदाद like this, अपना शहर अपना मुल्क, कई बंदे बदकिस्मत बंदे ने यकीन करो उन्होंने जदाद है उन्होंने बेच बूझ के उत्थे रह गए, मगर अफसोस होता है। वापस आओ, अपनी ज़िंदगी इंजॉय करो, अपने मुल्क को इंजॉय करो। चलो जी।